ये है डिस्क पैड बदलने का नया तरीका। कुछ खोलना नहीं है, बस पैड निकालना है। और ये देखिए कैसे निकला, लेकिन थोड़ा सा है अभी इसमें कसर, लेकिन चेंज करने वाला हो गया है, पूरा डैमेज है। तो इसकी जगह पे अभी दूसरा लगाया जाएगा। मेरे वीडियो में बने रहें, जो कि अभी हम लोग इसमें एडजस्ट करेंगे। ये देखिए कैसे सेट किया जा रहा है। ये हमारे हैं बिट्टू वर्कशॉप के फाउंडर और मैकेनिक भी हैं। अगर मैकेनिक ना हो तो ये खुद फिट करते हैं, और ये बहुत ही अच्छे मैकेनिक है। देखिए ये एडजस्ट हो गया है। चलिए ये हो गया। देखिए कि